हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं सोनिया राठौर, आपकी फिटनेस गाइड। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी समस्या के बारे में बताऊंगी जो इस सीजन में आमतौर पर देखने को मिलती है। दिवाली के बाद क्या होता है, सर्दी भी आ जाती है, थोड़ा मौसम में परिवर्तन होता है। साथ ही साथ जैसा कि आजकल पोल्यूशन काफी ज्यादा हो रहा है, तो पोल्यूशन की वजह से और मौसम में चेंजेस की वजह से खांसी की समस्या देखने को मिल रही है। खांसी कोई बीमारी नहीं है, ये एक समस्या है जो आपकी बॉडी में कफ डिपॉजिट हो जाता है या टॉक्सिन्स इकट्ठे हो जाते हैं, तो जिसकी वजह से आपको खांसी की प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। तो जैसे कि पोल्यूशन ज्यादा है तो उसकी वजह से आपके गले में खराश हो जाती है, खांसी होती है, चेस्ट थोड़ी कंजेस्टेड सी फील होती है, छाती में जलन होती है, सर दर्द सा रहता है। तो ये सारी खांसी के एक सिम्टम्स हैं। तो मैं आपको कुछ होम रेमेडीज बताऊंगी इस वीडियो में, जिसको आप अपने रूटीन में फॉलो करके अपने आप को खांसी की प्रॉब्लम से बचा सकते हैं। साथ ही साथ आपके गले में जो स्वेलिंग या इन्फेक्शन हो गया, थ्रोट इन्फेक्शन वगैरह, तो इससे आप बचा सकते हैं खुद को। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको जो करना है होम रेमेडी में, नंबर 1 पे आपको करना है गरारे। आपको गर्म पानी लेना है, उसमें 1 गिलास गर्म पानी में आधा छोटा चम्मच सेंधा नमक मिक्स कर लेना है अच्छे से, उससे गरारे करने हैं आपको। दिन में आप ये 2 बार करें तो इससे आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। गरारे करने से आपके गले में जो खराश है या दर्द है, सूजन है, वो सारी ठीक हो जाएगी। तो इससे आपको काफी ज्यादा रिलीफ मिलेगा। सेकंड जो है, आपको गर्म चीजों का यूज करना है अपने रूटीन में। जैसे कि आप गर्म पानी ले सकते हैं, मतलब ज्यादा गर्म ना हो, मीडियम सा हो, जिसको आप सिप सिप करके लें, घूट घूट करके लें। तो उससे क्या होगा, आपके गले को काफी ज्यादा राहत मिलेगी। और जो आपके थ्रोट में स्वेलिंग हो गई है या खराश है, तो उसमें आपको काफी ज्यादा रिलीफ मिलेगा। आप गर्म पानी ले सकते हैं, आप सूप वगैरह ले सकते हैं, आप कोई काढ़ा बना के ले सकते हैं, या फिर आप चाय कॉफी कुछ भी गर्म चीजों का इस्तेमाल कर सकते हैं। जो हमारी थर्ड रेमेडी है वो है अदरक। जब भी खांसी की बात होती है तो लोग आमतौर पर अदरक की बात करते हैं कि अदरक का इस्तेमाल करो, उससे आपको खांसी में रिलीफ मिलेगा। तो हर खांसी में आप अदरक का यूज नहीं कर सकते हैं। जो आपकी सूखी खांसी है, ड्राई खांसी है, उसमें आप जिंजर का यूज करें। आप अदरक को चाय में डाल के ले सकते हैं, या आप अदरक को ग्रेट करके, कद्दूकस करके उसका रस निकाल लें, उसको शहद के साथ भी मिक्स करके ले सकते हैं, या आप गुनगुने पानी में डाल के उसको यूज कर सकते हैं। तो वो भी आपकी खांसी में काफी ज्यादा आपको रिलीफ देगा। चौथा जो हमारी रेमेडी है वो है तुलसी। आप सुबह उठकर मतलब 2 से 3 पत्ते खा सकते हैं तुलसी के, या फिर आप उसको गर्म पानी में बॉईल करके ले सकते हैं, चाय वगैरह में डाल के आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये भी आपकी खांसी में काफी ज्यादा रिलीफ देगा, क्योंकि तुलसी में काफी सारी ऐसी प्रॉपर्टीज होती हैं जो आपके कफ में रिलीफ देता है। और आपने देखा होगा कि आयुर्वेदा में, प्राकृतिक चिकित्सा में तो तुलसी का बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है। तो आप तुलसी का इस्तेमाल करें। तुलसी का आप रस निकाल के 1 चम्मच रस तुलसी का ले सकते हैं, आधा चम्मच आप अदरक का रस ले सकते हैं, और उसको हनी के साथ मिक्स करके भी आप ले सकते हैं। तो ये भी आपके गले को भी राहत देगा, साथ ही साथ चेस्ट जो कंजेस्टेड है उसको भी आपको रिलीफ देगा। फिर उसके बाद आती है बारी हल्दी की। टर्मरिक, वैसे ही आपने सुना होगा, टर्मरिक में ऐसी प्रॉपर्टीज होती है एंटी इन्फ्लामेटरी, साथ ही साथ एंटीसेप्टिक भी होता है ये। तो आपके जो इन्फेक्शन है, थ्रोट इन्फेक्शन, चेस्ट इन्फेक्शन हो गया है, तो उसमें ये काफी ज्यादा रिलीफ देता है। तो आप क्या कर सकते हैं, आप हल्दी को मतलब गर्म पानी ले, उसमें थोड़ा सा कच्ची हल्दी आप ले सकते हैं। अगर वो अवेलेबल ना हो तो जो भी आपके पास हो वो हल्दी लें, आप उसको पानी में अच्छे से बॉईल करके उसको ले सकते हैं। आप, वैसे हमें चिकनी चीजों से बचना है, बट आप थोड़ा दूध में हल्दी को अच्छे से बॉईल करके भी ले सकते हैं, ये भी कफ में आपको रिलीफ देगा। तो नेक्स्ट है हमारा वो है पुदीना। पुदीने में क्या होता है, मैंथोल होता है। तो ये जो मैंथोल प्रॉपर्टी है पुदीने की, ये हमारे गले की नसों को खोलता है, गले में जो सूजन आ गई है, इन्फेक्शन है, उसको कम करता है। तो ये आपकी खांसी में, कफ में काफी रिलीफ देगा आपको। तो पुदीने को आप चाय में डाल के ले सकते हैं। मीन्स आप 1 गिलास पानी बॉईल करें, उसमें आप 3 से 4 पुदीने के पत्ते डाल के अच्छे से उसको उबाल लें और उसको आप पिए। तो ये आपके गले को, साथ ही साथ आपको पीते पीते ही फील होगा कि काफी आराम महसूस हो रहा है। तो जो हमारा नेक्स्ट है, जैसे कि कुछ लोगों को खांसी बहुत ज्यादा एकदम से होने लगती है, तो उन लोगों को क्या करना है, गले में
मतलब मुंह में वो थोड़ा मुलेठी का एक टुकड़ा रख ले, तो उससे क्या होता है, जब आप मुलेठी का टुकड़ा मुंह में रखते हैं तो जो थोड़ा थोड़ा रस आपके मुंह मतलब गले में जाता है, तो वो आपको काफी रिलीफ देता है आपकी खांसी को रोकने में। तो नेक्स्ट आप क्या कर सकते हैं, मुलेठी, काली मिर्च और शहद को मिक्स करके आप लें, ये भी आपकी खांसी में एक बहुत अच्छा नुस्खा है। अब जो बात करते हैं कि कौन कौन सी चीजें आपको नहीं करनी है खांसी में, तो जो खांसी से बचने के लिए जो चीजें करनी है वो आपको ये है कि आपको ठंडी चीजों से बचना है। आपको जिनकी तासीर ठंडी है वो चीजें नहीं खाना है। जो चीजें खट्टी है जैसे दही लस्सी टाइप चीजें वो भी नहीं खानी है। आपको चिकनी चीजों से बचना है, और तेल और घी तो अवॉइड ही करें तो आपके लिए ज्यादा बेटर है, क्योंकि जो जब आप चिकनी चीजें खाते हैं तो वो खांसी में आपकी ज्यादा बढ़ाता है। मैंने यहाँ पर बोला है कि दूध आप लें, तो दूध को मैंने आपको हल्दी के साथ बोला है, तो वो आपको नुकसान नहीं देगा। दूध भी चिकनाई में ही आता है, बट वो आपको यहाँ पर रिलीफ देने का काम करेगा, क्योंकि हल्दी एंटीसेप्टिक है, तो वो आपकी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करेगा। तो ये खांसी से बचने के कुछ घरेलू उपाय थे, आप इनको अपनाकर अपने आप को ठीक कर सकते हैं और खांसी से बचा सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।